प्यारे दोस्तों, आपका गुरबाज 1313 के यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, एनजीओ की तरफ से कुछ मेंबर्स पंजाब में गए जहां पर बाढ़ आई थी। वहां के सबसे आखिर का गांव दरिया मूसा गए जहां पर कोई सहायता नहीं पहुंच पाई। वहां पर दवाइयाँ, बेडशीट तथा राशन और ज़रूरतमंद लोगों को पैसे भी दिए गए और आगे भी मदद देने के लिए अग्रसर रहने का आश्वासन दिया गया। और गुरबाज 1313 की तरफ से जो मेंबर गए उनमें गुरचरण सिंह बाजवा, राजेंद्र सिंह, हरविंदर सिंह, शरणजीत सिंह, मंगा भाटिया, गोल्डी धालीवाल, केवल सिंह तथा इंद्रपाल सिंह जी थे। हम इन सब मेंबर्स का दिल से धन्यवाद करते हैं और आप सबसे आग्रह है कि ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिए।